अच्छा तो किस्तिया वाला झंझट खत्म हुआ है। अच्छा और थोड़ा दूध कम देने कर का देते 10 कर देते 10 में तो 11। अच्छा तो 5 साल ले बहन भरे थे का? हाँ तो मतलब कितना तक भरे थे तू? 2,10,000 तो तू तो शायद भर दे होगा कुल के बहन बाकी है। मिठू मिठू अच्छा अच्छा हाँ दोनों वाली भरे। अच्छा अच्छा